traveling the mountains just to find the loudest tears. We set down by the fire, knowing we could aim higher, but we didn't know that yet. So if you want something to hold on to, gotta find it first. But here I am, 'cause I've been laying under palm trees, waiting for the summer, knowing there's nowhere to go. 'Cause I am happy on this island, wanna be my farmland. I don't ever want to leave, I'm in a tropic club. तो हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है फिर से हमारे नए ब्लॉग में। और गाइज आज है 31 दिसंबर और अभी बज रहे हैं शाम के 5। तो गाइज आज 31 दिसंबर को हमारे सीनियर्स ने हमारे लिए ऑर्गेनाइज़ किया है बोनफायर पार्टी। और गाइज आज है 31 दिसंबर, इसलिए कल है न्यू ईयर, तो इसी के पे आज बोनफायर पार्टी है। आप पीछे देख सकते हैं ये बोनफायर का यहाँ पे है, और पीछे में आप हमारे पीछे देख सकते हैं यहाँ पे डीजे का लगा हुआ है। तो आज काफ़ी स्टूडेंट एंजॉय करेंगे और गाइज हमारे सीनियर्स काफ़ी कोऑपरेटिव है हम लोग के साथ। तो ये सारा हमारे सीनियर्स के द्वारा ये ऑर्गेनाइज़ किया गया है, 3rd ईयर 4th ईयर एंड 2nd ईयर। तो काफ़ी मज़ेदार है। और गाइज मैं आपको बता दूँ यहाँ इवेंट्स होते रहते हैं, स्पेशली हॉस्टल में सारे सीनियर्स कोऑपरेटिव हैं और बहुत ही अच्छे से हम लोग रखते हैं। तो गाइज़ चलिए फ़िलहाल मैं आपको दिखाऊंगा और आगे क्या क्या होता है। तो गाइज़ कुछ ही देर में मैं आपको दिखाऊंगा कैसे बोनफायर हम लोग मनाते हैं हॉस्टल में और बोनफायर क्या होता है। तो गाइज़ बने रहिए हमारे ब्लॉग में और स्किप नहीं कीजिएगा, क्योंकि आपको बहुत से इंटरेस्टिंग बातें आपको मिलेगी, क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा है। और ये देखिए आप मिलिए, ये है हमारे अदर्स 3rd ईयर, इन्होंने ही सारा ऑर्गेनाइज करवाया है, आप देख सकते हैं। और पीछे काफ़ी आपको मज़े करने को मिलेंगे इस ब्लॉग में, टेंशन नहीं लेना है, आराम से देखिए आप। तो फ्रेंड्स चलिए मैं आपको ऊपर का व्यू दिखाता हूँ कि कैसे ऊपर से शो हो रहा है। फिलहाल चलते हैं ऊपर, उसके बाद मैं गाइस आप देख सकते हो वहाँ पे है बोनफायर, वहीं पे बोनफायर होता है और वहाँ पे है डीजे। ऊपर का व्यू आप देख सकते हो, ऊपर का काफ़ी अच्छा व्यू आ रहा है। और गाइस पिछले साल से इस साल कुछ ज़्यादा ही बेटर लग रहा है मेरे को, क्योंकि मैंने सर का ब्लॉग देखा था, उसमें इतनी सारी डेकोरेशन नहीं हुई थी। इस बार हमारे सीनियर्स काफ़ी अच्छे तरह से डेकोरेट किए हुए हैं, आप देख सकते हैं। यहाँ पे देखिए बैलून वगैरह भी लगाए हैं और पिछले साल से काफ़ी ज़्यादा सही है इस बार का। तो फिलहाल आप ऊपर का व्यू तो देख लिए, अब मैं चलता हूँ नीचे और कुछ ही देर में हमारा बोनफायर स्टार्ट हो जाएगा, तो फिर मैं आपको सारी दिखाऊंगा कि नीचे कैसे क्या हो रहा है। तो चलिए फिलहाल हाँ। तो फ्रेंड्स अभी बज रहे हैं 9 और अभी हो रहा है खाने का टाइम, डिनर का टाइम हो रहा है। तो फिलहाल अभी डिनर करेंगे, उसके बाद बोनफायर पार्टी होगा। और यहाँ पे हैं हमारे अदर्स सर। तो चलिए हम लोग मेस का थोड़ा सा आपको दिखाते हैं क्या अभी चल रहा है मेस में। और यहाँ पे हैं हमारे वार्डन सर, ये देखिए यहाँ पे हमारे वार्डन सर, और यहाँ पे खाने मिल रहे हैं अभी। सब लाइन में लगे हुए हैं भाई खाना लेने के लिए, बहुत ही अच्छा खाना बना है। हाँ तो चलिए फिलहाल देखते हैं हम लोग। और यहाँ पे है हमारे वार्डन सर, चीफ वार्डन सर। और यहाँ पे हमारे सर, इधर भी मिलते हैं हमारे 2nd ईयर 3rd ईयर 4th ईयर, इधर लेते हैं खाना, उधर मिलता है 1st ईयर का। हाँ तो चलिए हम लोग फीडबैक लेते हैं खाने का, कैसा खाना। पूरी सब्जी बहुत ही स्वादिष्ट खाना है। कार्यक्रम करवा रखा नहीं करवा रखा। तिवारी जी खाना कैसा लगा आपको? बहुत अच्छा। खाना ठीक है, कोई दिक्कत परेशानी कुछ नहीं। क्या क्या खाने में सर? पूरी चावल और सलाद, गुलाब जामुन, ठीक है। और क्या है? पनीर है। पनीर बढ़िया बना हुआ है।
नाटक बढ़िया, खाना सही, कैसा है खाना? सर खाना कैसा बना है? बहुत अच्छा बना है सर। बढ़िया बढ़िया। चलो ये फर्स्ट ईयर की रो है। आपको एडवांस में 9 वर्ष की हार्दिक शुभकामनाएं। सबको 9 वर्ष की एडवांस हैप्पी ईयर आप सबको। ठीक है, चलो ये फर्स्ट ईयर की रो है इधर। ये सारे फर्स्ट ईयर है। और ये है मनीष भाई। तो मनीष भाई कैसा लगा आपको खाना? बहुत बढ़िया भाई, और आपकी शूटिंग भी कमाल की है। थैंक यू भाई। फर्स्ट ईयर के बालक हैं, बहुत बढ़िया खाना है। कैसा लगा खाना आप लोगों को? नहीं सर, अगर होगी तो बताना। जी सर, ठीक है। हाँ तो फ्रेंड चलते हैं, फ़िलहाल मैं भी खा लेता हूँ, फिर उसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ और आगे का क्या हो रहा है, सीन क्या चल रहा है। अभी तो मेस में कुछ ऐसा ज़्यादा भीड़ वगैरह नहीं है, सब अच्छे से खा रहे हैं। और आज तो फ्रेंड्स यहाँ पे चावल, और चावल आज मेरे को नहीं खाना है, तो चलते हैं आगे। और यहाँ पे मिल रहा है दाल, और आगे मिलेगा हम लोग को पनीर का सब्ज़ी। और ये है भैया, ये देंगे पनीर। फिलहाल आगे चलते हैं, आगे बहुत सारे हम लोग का खाना वगैरह तो हो गया। अभी बज रहे हैं 9:30 और अभी अटेंडेंस जस्ट हुआ है हम लोग का। उसके बाद अभी जस्ट बोनफायर पार्टी स्टार्ट होने वाला है। तो चलिए फिलहाल देखते हैं कैसे होता है बोनफायर पार्टी और कैसे मनता है इस ईयर हम लोग का बोनफायर पार्टी पिछले ईयर से। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं यहाँ पे काफ़ी भीड़ वगैरह हो गई है, क्योंकि यहाँ पे फर्स्ट ईयर, सेकेंड ईयर, थर्ड ईयर, फोर्थ ईयर के सारे स्टूडेंट्स आ चुके हैं और कुछ ही देर में बोनफायर पार्टी स्टार्ट होने वाला है, क्योंकि 12 बजने में ज़्यादा समय नहीं है। और फिर आप देख सकते हैं यहाँ पे काफ़ी स्टूडेंट इंजॉय कर रहे हैं, काफ़ी शोरगुल हो रहा है, क्योंकि कल 2022 फर्स्ट ईयर है। इसलिए गाइस आप देख सकते हैं, और आगे क्या क्या होता है आपको आगे ब्लॉग में दिखेगा। सभी छात्रों को नव वर्ष 2022 की हार्दिक शुभकामनाएं। नव वर्ष 2022 आपके जीवन में ढेर सारी शुभकामनाएं और आपका नया साल, इस नए साल में आपका परिवार तरक्की करे और आप खूब पढ़े लिखें, अपना और अपने पेरेंट्स का और RIT का नाम रोशन करें। ऐसी मेरी सभी छात्रों को शुभकामनाएं हैं। पीछे हो जा पहले।
आपने अभी जस्ट देखा ना, हमारे वार्डन सर के द्वारा बॉनफायर पार्टी स्टार्ट किया गया था। और यहाँ पे अभी तो डांस होगा, फिर उसके बाद बाय बोलने में जब 5 मिनट रह जाएंगे तो फिर मैं आपको दिखाता हूँ हमारे वार्डन सर के द्वारा केक भी काटा जाएगा। तो ब्लॉग में बने रहिए, स्किप नहीं कीजिएगा। और फिलहाल मैं डांस का वीडियो अलग से ब्लॉग में डाल दूंगा, क्योंकि इस पे काफ़ी टाइम हो जा रहा है, इसलिए मैं अलग से वीडियो बना दूंगा इस पर। तो फ्रेंड्स, मैंने आपको जैसा बोला था कि आपको डांस का वीडियो अलग से मैं बनाकर दे दूंगा। और अभी हो रहे हैं 11:55 और 5 मिनट के बाद न्यू ईयर आ जाएगा, तो हमारे वार्डन सर के द्वारा भी जस्ट केक काटा जाएगा। फिलहाल अब देखिए क्या क्या होता है। देख सकते हैं पीछे में वार्डन सर के द्वारा केक काटा जाएगा, सारा सेट वगैरह हो गया है। और पीछे में देख रहे हैं बॉनफायर भी जल रहा है, काफ़ी अच्छा लग रहा है और स्टूडेंट से काफ़ी एंजॉय कर रहे हैं। सभी को शुभकामनाएं भाई। प्रदीप सर सभी को गाना बंद नहीं कर रहा, आप बोल दीजिए एक बार। गाना बंद नहीं कर रहा मनीष भाई लोग, कोई नहीं। केक भी काफ़ी मस्त है यार, आप देख सकते हो, काफ़ी अच्छा लग रहा है देखने में। और खाने का मज़ा ही कुछ अलग होगा, खा कर बताएंगे वो तो। जलाने वक्त हो जाएगा। हाँ तो फ्रेंड्स, अभी बज गए हैं 12 और हमारे चीफ वार्डन सर ने काटा है अभी जस्ट केक। फ्रेंड्स, आप सभी को हैप्पी न्यू ईयर की बहुत बहुत शुभकामनाएं। आई विश यू ऑल हैप्पी न्यू ईयर वंस अगेन, थैंक यू। और फिलहाल आप हमारे ब्लॉग में एंजॉय कीजिए, आगे क्या क्या होता है। आप सभी को नव वर्ष की हार्दिक शुभकामनाएं। आज हैप्पी बर्थडे। जिस तरह से RIT हॉस्टल में बच्चे परिवार की तरह रहते हैं, आपको किसी भी कॉलेज में ऐसा हॉस्टल का माहौल नहीं मिलेगा। ये आप सबको इसके लिए बहुत बहुत बधाई और शुभकामनाएं। न्यू ईयर 2022 में आप खूब तरक्की करें, आपका परिवार उसी के साथ रहे। मेरी सभी को हार्दिक शुभकामनाएं। और अपना जो हमारा फाइनल ईयर है, उनके लिए मैं ईश्वर से प्रार्थना करता हूं कि हमारा फाइनल ईयर यहां से पास आउट होकर के जब जाएगा तो बहुत अच्छी अच्छी कंपनियों में उनकी जॉब लगे। मैं ईश्वर से प्रार्थना करता हूँ। थैंक यू सर।
यहाँ पे देख सकते हैं हमारे फ्रेंड्स काफ़ी एंजॉय कर रहे हैं। और यहाँ पे बीच में चल रही है आग और उसके चारों तरफ से गोल गोल घूम रहे हैं और काफ़ी एंजॉय कर रहे हैं और सबको हैप्पी न्यू ईयर विश कर रहे हैं, सबसे गले मिल रहे हैं। और हमारे सीनियर्स भी हम लोग जूनियर को विश कर रहे हैं और हमारे से गले मिल रहे हैं। ये काफ़ी इंटरेस्टिंग बातें हैं क्योंकि अदर हॉस्टल में ये सब नहीं होता है। तो फ्रेंड्स फिलहाल आप एंजॉय कीजिए डांस को, और जो प्रॉपर जो डांस का वीडियो है मैं अलग ब्लॉग में दे दूंगा, उसके लिए टेंशन नहीं लीजिए आप। फिलहाल इस ब्लॉग को एंजॉय कीजिए जितना हो सके। और फ्रेंड्स यहाँ पे हमारे फ्रेंड्स जो उनको पता था कि आज मेरा बर्थडे है वो मेरे को विश किया स्पेशली, आदर्श ने आके मेरे को विश किया और काफ़ी एंजॉय किया मुझे इस मोमेंट को। उसका भी ब्लॉग मैं अलग से डालूंगा, आपको टेंशन नहीं लीजिए। हाँ तो फ्रेंड्स अब हो गया है नाश्ते का टाइम, तो चलिए फिलहाल देखते हैं क्या क्या है नाश्ते में। फ्रेंड्स यहाँ पे मिल रहा है चाउमीन, मंचूरियन और कॉफ़ी, पेस्ट्री एंड पॉपकॉर्न। इतने आइटम मिल रहे हैं खाने को पार्टी के बाद, और खाने के बाद फिर सब कोई अपने अपने रूम जाएगा। फिलहाल देखिए इंजॉयमेंट कैसा चल रहा है। देख सकते हैं RIT के लड़कों का जोश, लाइन में लगे हुए हैं खानों को, फिर भी डांस कर रहे हैं। और दिखाते हैं आप लोग नए नए अब अगला हैप्पी न्यू ईयर 144 में ऊपर। हैप्पी न्यू ईयर ब्रो, हैप्पी न्यू ईयर, हैप्पी न्यू ईयर।
just waiting for the summer. No